क्या उसका मदरचोद? तुम वहीं रुक साले, में आ रहा हूं। किधर बैठा है? बाहर निकल मादरचोद। अंकल जी, थोड़ा दिमाग थोड़ी कीटिया विच है क्या? कुड़ी कह रही सी मैंने प्यार कर दिया, मैं कह रही मेरे लिए वो सब कुछ है। ये बर्ताव है थोड़ा मेरे नाल? हाँ ब्लडी सर्जन, कोई रोड साइड रोमिया नहीं है मैं। आपको अगर हमारे इस हॉस्पिटल में कभी शूट करना हो तो प्लीज कॉल मी डायरेक्टली। आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आई अश्योर यू फुल कोऑपरेशन। और जब तक आप यहाँ पे है, इन केस इफ यू नीड एनी हेल्प, वी ऑल आर हियर, प्लीज लेट अस नो। ओके मंजरी, मैडम का खास ख्याल रखना। शी इज आवर वीआईपी पेशेंट। ट्रेन में वाटर लेवल बढ़ी है तुम लोग ना? हाँ? ब्लैक एंड व्हाइट में फर्क समझ में नहीं आता है? व्हाइट लोगों काम नहीं कर रहे तुम लोग? हेराने तो सब काम हम भूल जाएंगे हम लोग।